swag, bitch. हे वेलकम फ्रेंड्स। तो आज की वीडियो होने वाली है Mi2i पावर बैंक की। कोई अनबॉक्सिंग वीडियो नहीं है, ओनली रिव्यू वीडियो, क्योंकि इसको मैंने पहले खोल के देख लिया और एक दो दिन चला के भी देख लिया है। दोस्तों वीडियो एडिट करने में हो सकता है टाइम लग जाए। तो ये है Mi2i पावर बैंक जो 10,000 mAh का है, जिसको मैंने अमेज़ॉन से ऑर्डर किया, ना कि mi.com से। वैसे सेम ही फीचर मिलते हैं आपको दोनों में ही। इसके बॉक्स के पीछे की स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं कि इसमें आपको 2-वे क्विक चार्जिंग मिल जाती है और एलॉय पॉलीमर की बैटरी है इसके अंदर, और एल्युमिनियम एलॉय की इसकी बॉडी है और CNC एज है। और ये अलग अलग मॉडल्स की इसके सपोर्ट दिए कि कितनी देर में चार्ज करता है। तो दोस्तों चलिए फिर इसको ओपन करके देख लेते हैं कैसा दिखता है ये। ये है इसके कुछ स्पेसिफिकेशन, जिसके अंदर लिखा हुआ है कि आप अपने पावर बैंक को चेक कर सकते हैं कि ओरिजिनल है कि डुप्लीकेट है, क्योंकि दिल्ली साइड बहुत सारे इसके डुप्लीकेट पावर बैंक भी आपको मिल जाएंगे। इसके पीछे दिया हुआ है इसका कोड, जिसको आप mi.com से जाके इसको स्क्रैच करना होगा। उसके बाद आप mi.com फिल करके देख सकते हैं कि आपका ओरिजिनल है कि डुप्लीकेट है ये, कि आपको कोई सेलर ने चीट तो नहीं किया। और बाकी इसके पावर बैंक की कुछ स्पेसिफिकेशंस हैं। दोस्तों इसका देख लेते हैं कि दिखने में कैसा है। कुछ ऐसा दिखता है अपना ही Mi2i पावर बैंक। स्लिम बॉडी है इसकी और काफ़ी अच्छा दिखने में लुक है इसका। और 2 USB सपोर्ट है। फास्ट चार्जिंग और स्लो चार्जिंग दोनों ही सपोर्ट करता है। जब भी आपको उसकी स्लो चार्जिंग करनी हो तो उसको आप डबल क्लिक कर दीजिए तो स्टार्ट हो जाएगी इसकी स्लो चार्जिंग। ऐसे इसकी लाइट जलेगी। तो इस स्लो चार्जिंग इसलिए है क्योंकि जैसे आपके कोई भी ब्लूटूथ गैजेट हो गया, वॉच हो गई, अलग अलग चीज़ें होती है, तो उसके लिए किसी में फास्ट चार्जिंग कर देंगे तो हो सकता है उनकी बैटरी ख़राब हो जाए। तो कुछ इस तरीके की इसकी बॉडी है। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।